उसके बाद ये भर देगा। ठीक है, देखिए कितना बच्चा सब देख रहा है। कोई नहीं गाइस, दिखाएंगे आप लोगों को। ठीक है, कभी ना कभी दिखाएंगे कि कैसे ग्रीस मारते हैं हम। ठीक है, तो अभी ग्रीस मारते हैं फिलहाल, और अभी इसको बोकट से भरेगा। ठीक है, ये देखिए ये बोकट से इसको भर देगा। ये जो इधर गड्ढा दिख रहा है सब ये बोकट से भर देगा। हे गाइस, गुड मॉर्निंग और एक न्यू ब्लॉग में गुड मॉर्निंग और एक न्यू ब्लॉग में आप सब लोग को स्वागत है। तो अभी देखिए गाइस, सुबह सुबह मौसम कैसा दिख रहा है, बहुत ही प्यारा है गाइस। देखिए बादल वादल देखिए कैसा करके रखा है, जैसे सुबह सुबह बारिश होगा। देखिए कैसा दिख रहा है, और इधर देखिए सूरज देखिए कैसा दिख रहा है, छोटा सा। अब मौसम देखिए बहुत ही प्यारा है गाइस। तो अभी खाना वाना खाएंगे, उसके बाद जाएंगे डिप्टी। ठीक है, तभी सुल्तान भैया को फ़ोन करेंगे। ठीक है, और उसके बाद देखते हैं कब जाते हैं डिप्टी। तो अभी तो देखते हैं, फ़ोन तो अभी आया नहीं है सुल्तान भैया का। ठीक है, तभी देखिएगा मौसम का हाल बहुत ही प्यारा है। तभी छत पे हूँ मैं, और इधर देखिए मेन रोड भी दिख रहा है। देखिए मेन रोड कैसा दिख रहा है, देखिए सामने से। और इस साइड में देखिए पहाड़ वहाड़ दिख रहा है। तो देखिए, तो चलिए नीचे जाते हैं। ठीक है, और जाके खाना वाना खाते हैं, रेडी होकर रहते हैं। ठीक है, उसका सुल्तान भैया फ़ोन करेगा तब जाएंगे डिप्टी। इधर देखिए सामने पेड़, ये देखिए। और एक बात और गाइस, हमारा देखिए इस मतलब हमारा रूम में ही नारियल का पेड़ है। देखिए गाइस इधर, ये देखिए जूम करके थोड़ा दिखाता हूँ। ठीक है, ये देखिए गाइस कितना नारियल है पेड़ में, इसको भी तोड़ेंगे। ठीक है, अभी देखिए गाइस जा रहे हैं डिप्टी। ठीक है, खाना खा रहे थे, और खाते खाते सुल्तान भाई फ़ोन करते हैं कि जल्दी आओ। तो मैं अभी खा के और सीधा बाइक लेके निकल गए। देखिए अभी निकलेंगे बाइक लेके। ठीक है, पहले जाएंगे होटल, उसके बाद सुल्तान भाई के जब पास जाएंगे। ठीक है, उसके बाद जाएंगे सीधा डिप्टी में। ठीक है, तो मिलते हैं जाके सुल्तान भैया के पास में। ठीक है, अभी देखिए सुल्तान भैया आ गए खाना लेके, बहुत लेट कर दिया। कोई नहीं गैस, आप जाएंगे सीधा जहाँ पर मशीन रखा हुआ उस जगह पे जाएंगे और सीधा डिप्टी। ठीक है, चलिए। तो अभी गैस मशीन के पास आ गए, और इधर देखिए ग्रीस गन, अभी ग्रीस मारेंगे थोड़ा। अभी देखिए मशीन के पास थोड़ा ग्रीस मारना पड़ेगा, उसके बाद मशीन स्टार्ट करके सीधा जाएंगे साइड पे। ठीक है, अभी से देखिए काम में स्टार्ट हो गया है। अभी इधर देखिए काम करना स्टार्ट हो गया। देखिए पुटर भैया भी काम कर रहा है इधर, और मैं पीछे साइड में था, इस साइड में। ठीक है, और अभी पुटर भैया इधर काम कर रहा है। देखिए चलिए जाते हैं पुटर भैया के पास, और गांव में घुस गए हैं काम करते करते, चले जाते हैं। ठीक है, ये देखिए अभी काम हो रहा है। और इधर देखिए कितना बड़ा पेड़, सब देखिए काम का मजा लीजिए आप लोग, कैसा काम हो रहा है। देखिए गैस, कोई नहीं गैस, अब देखिए काम देखिए। और इस जगह में जगह नहीं है थोड़ा मिट्टी मतलब रखने के लिए। देखिए कैसा करके मिट्टी रख रहा है अभी, क्योंकि ये देखिए बड़ा पेड़ देखिए गैस, इसके वजह से इस साइड में रख रहा है। सुबह जिस जगह में गड्ढा खोड़े थे ना, तो उस जगह में भी भरते हैं। ठीक है, देखिए इधर गड्ढा खोद रहे थे सुबह, क्योंकि देखिए गाइस मतलब गड्ढा कर रहे हैं और उसके बाद तुरंत ही भर दो, नहीं तो कोई गिर गर जाएगा, मतलब हादसा हो जाएगा। ठीक है, के कारण गड्ढा खोद के तुरंत भरवाते रहा है। देखिए, और मशीन आगे आगे जा रहा है, आगे उधर भी गड्ढा है, उस साइड में भरेगा अभी। तो इस साइड में देखिए पूरा भर दिया है। देखिए, और ये जो काम लेबर का है वो मशीन से ही करा रहा। तो देखिए रोड में कितना सारा आ गया। देखिए, तो अभी हो गया और आगे जा रहा है। ठीक है, तो मैं अभी जा रहा हूँ पानी लाने के लिए, तो उस जगह पानी ला के फिर मशीन के पास जाएंगे। ठीक है, और ये देखिएगा कितना ज़्यादा कचरा हो गया रोड, इसको अभी लेबर से ठीक कराएगा तब ठीक होगा, मतलब लेबर से इसको सब साइड कर देगा तब जाके अच्छा दिखेगा रोड, नहीं तो ऐसे ही रहेगा। और अच्छा दिखने या नहीं दिखने से कोई मतलब नहीं गाइस, क्योंकि अभी ये रोड बन जाएगा। ठीक है,
तो उसके कारण ऐसे रखिए है, नहीं तो साफ़ कर देता। ऐसा बात नहीं है, साफ़ नहीं करेगा, साफ़ भी कर देता, लेकिन एरो टाइप बनेगा इसके कारण। ठीक है, अभी देखिएगा इस जगह पे गड्ढा कर लिए हैं और देखिए जिम मशीन से अभी माल लेके आ रहा है। देखिए गिट्टी और डस्ट लेके आ रहा है, अभी इसको भरेगा। ठीक है, क्योंकि गाइस गड्ढा छोड़ने के लिए मना किए हैं, गड्ढा करके तुरंत भर दो। ठीक है, क्योंकि ये गाँव है, देखिए इसमें कोई गिर मुर जाएगा। और अभी देखिए करेगा, और गाँव देखिएगा सुनसान है, कोई आदमी उतना ज़्यादा नहीं है, क्योंकि बहुत दोपहर बहुत गर्मी है इसके कारण। देखिए अभी इसको भरेगा। ठीक है, अभी देखिएगा इस जगह पे गड्ढा कर लिए हैं और देखिए जिम मशीन से अभी माल लेके आ रहा है। देखिए गिट्टी और डस्ट लेके आ रहा है, अभी इसको भरेगा। ठीक है, क्योंकि गाइस गड्ढा छोड़ने के लिए मना किए हैं, गड्ढा करके तुरंत भर दो। ठीक है, क्योंकि ये गाँव है, देखिए इसमें कोई गिर मुर जाएगा। और अभी देखिए करेगा, और गाँव देखिएगा सुनसान है, कोई आदमी उतना ज़्यादा नहीं है, क्योंकि बहुत दोपहर बहुत गर्मी है इसके कारण। देखिए अभी इसको भरेगा। ठीक है, फिर से लाने के लिए अभी गया उस साइड में, लेके आएगा। देखिए, और गांव देखिएगा इस कोई भी नहीं है कि धूप के कारण अकेले हम लोग काम कर रहे हैं। देखिए रोड में ये देखिए वापस फिर से ले आए। देखिए पहले थोड़ा सा लाए, उसके बाद देखिएगा कितना ज़्यादा ले आए। अभी इसको पूरा भर देगा। देखिए और क्या धूल उड़ रहा। देखिए अभी इसको पॉकेट से भरेगा या लोडर से भरेगा पता नहीं। अभी तो लोडर से ही भर रहा है, क्योंकि लोडर से भरता है ना इसको रोड में पूरा आ जाता है। ठीक है, और रह भी जाता है रोड में। अगर पॉकेट से छोटा पॉकेट से भरेगा तो अच्छा रहेगा, लेकिन जगह उतना रहेगा तब ना। अभी देखते हैं, इतना तो भर दिया अभी लोडर से। अभी छोटा पॉकेट लगाया क्या नहीं पता नहीं, तभी बड़ा पॉकेट से ही मार रहा है लोडर से। देखते हैं अभी छोटा पॉकेट लगा था कि नहीं। और वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो और ये पहले भी गड्ढा करे थे, लेकिन अभी देखिएगा अब भरेगा छोटा पॉकेट से। देखिए पहले इसको सला लिया, उसके बाद देखिए अभी छोटा पॉकेट से भरेगा। इसमें पूरा भर जाता है, मतलब रोड में थोड़ा सा भी नहीं रहता है थोड़ा मोड़ा रहेगा, थोड़ा मोड़ा तो नहीं रहेगा। देखा उतना रहेगा, लेकिन अभी देखिए छोटा पॉकेट से भर रहा है। छोटा पॉकेट से भर रहा है। ठीक है, तो अभी क्या होता है, पहले तो मुझे गर्मी से तो बहुत दिक्कत हो रहा है। ठीक है, क्या होता है गैस, वीडियो में बने रहे और फिर हम लोग को दिखाएं सारा कुछ। ठीक है, देखिए मर रहा कैसे, देखिए और इस साइड में भी है थोड़ा सा, इसको ही भर देगा। अभी देखिए गाइस खाना खा के रेडी हो गए हैं, क्योंकि अभी ग्रीस मारना है। ठीक है, पूरा इस बकेट में फिर से ग्रीस मारना पड़ेगा। सुबह तो मार दिए, अभी फिर से दोपहर को देखिए अभी खाना खा के ग्रीस मारेंगे। इसमें भी मार देंगे, इसमें भी, और लोडर में भी मार देंगे। ठीक है, तो चलिए ग्रीस मारते हैं। ठीक है, तभी ग्रीस मारते हैं और अभी इसको बकेट से भरेगा। ठीक है, ये देखिए अभी बकेट से इसको भर देगा। ये जो इधर गड्ढा दिख रहा है सब ये बकेट से भर देगा।
क्योंकि लोडर जगह नहीं है देखिए। और एक गिट्टी भी हटाना पड़ेगा क्योंकि देखिए रोड में कितना साइड में आ गया। देखिए इतना रोड है गिट्टी बीच में आ गया। देखिए गिट्टी देगा बीच में आ गया है, इसको भी थोड़ा हटा रहा है। उसके बाद ये भर देगा, ठीक है। देखिए कितना बच्चा सब देख रहा है कैसे। अभी देखिएगा इस पॉकेट को कैसे करते हैं लंबा, ठीक है। इसमें पूरा ग्रीस मारना पड़ेगा। तो चलिए ग्रीस गन लेके जाते हैं। ये कहाँ जा रहा है? चलिए ग्रीस गन लेके जाते हैं, ठीक है, और ग्रीस मारते हैं। ये देखिए। और एक बात गाइस, ग्रीस मारना मतलब ग्रीस हम मारते हैं और आप लोगों को दिखा नहीं पाते क्योंकि मैं अकेला मारता हूँ ना। तो ऑपरेटर भैया को बोलते हैं तो वो चला गया ऑपरेटर भैया, अभी नहीं है। नहीं तो उसको बोलते हैं कि मैं ग्रीस मार रहा, थोड़ा वीडियो दिखा दो। तो अभी मैं अकेले ही मारूंगा, ठीक है। तो आप लोग इसी वजह से दिखा नहीं पाते हैं हम कैसे ग्रीस मारते कैसे नहीं, ठीक है। कोई नहीं गाइस, दिखाएंगे आप लोगों को, ठीक है। कभी ना कभी दिखाएंगे कि कैसे ग्रीस मारते हैं हम, ठीक है। तो अभी ग्रीस मारते हैं फिलहाल। तो अभी गाइस देखिए खाना खाने के बाद अभी स्टार्ट हुआ है। अभी नहीं, बहुत देर पहले स्टार्ट हो गया है, ठीक है। वैसे तो अभी इधर देखिए ये जो डस्ट है लेके जा रहा है गांव तरफ। उधर उस साइड में गड्ढा कोड़े थे तो मैं ग्रीस मार रहा था, ठीक है। तो अभी भी मशीन में आया तो भैया तब तक गड्ढा करते थे। तो अभी लेके जा रहा है, मतलब गड्ढे में डालेगा, ठीक है। तो आप लोग को दिखाते हैं, चलिए। अभी देखिएगा इसमें मशीन में ही हूँ, नीचे गया नहीं। नीचे पहले था ग्रीस मार रहा तब था, लेकिन अभी देखिए। और ऑर्डर में देखो एकदम हीरो लग रहा है। तो अभी जा रहे हैं, देखिए। और ये देखिएगा खिड़की कैसे खिड़की नहीं सॉरी गेट है, देखिए गेट कैसे खुला रखा हुआ है, देखिए। और अभी जा रहा है, देखिए। और मौसम का हाल देखिए गाइस, बदल गया फिर से। सुबह जैसे था मतलब बारिश आने का चांस है, आएगा कि नहीं पता नहीं, लेकिन ऐसे ही करके रखा है। तो अभी देखिए। और ये देखिए गाइस अभी जा रहा है, देखिए। और ये देखिए गाइस आ गए हैं। इधर देखिए कितना सारा बच्चा निकला हुआ है। और इधर देखिए बच्चा सब निकल गया है पूरा, देखिए। अभी यार इसी जगह में काम हो रहा है, ये देखिए। इसी जगह में नीचे गिरा रहा है, देखिए। ये देखिए गड्ढा कैसे किया हुआ है, देखिए। अभी चलिए काम दिखाते हैं, ठीक है। और बच्चे लोग देखिए क्या कर रहा है और आप लोग काम कीजिए, ठीक है। इधर देखिए काम हो रहा है अभी, देखिए इस साइड में। और इधर देखिए कितना सारा बच्चा देखने के लिए आ गया है। गांव में ऐसा ही होता है गाइस, देखिए कितना सारा बच्चा है, ये देखिए। और इधर देखिए काम चल रहा है, ये देखिए। और मौसम देखिए गाइस कैसा दिख रहा है, बादल देखिए। देखिए गाइस इस जगह में काम खत्म ही नहीं हो रहा। हम लोग को जब कल कोड़े थे ना उस जगह पे जाने के लिए बोल रहा, लेकिन इस जगह पे काम खत्म होगा तब ना उस जगह पे जाएंगे, लेकिन अभी तक खत्म नहीं हुआ, तब वही कर रहा है। और देखिए मौसम देखिए कैसे रंग बदल दिया पूरा, देखिए कैसा दिख रहा है बाग पूरा। देखिए गाइस कैसा दिख रहा है मैप पूरा, देखिए गाइस बादल कैसा दिख रहा है। और बिजली भी कड़क रहा है थोड़ा थोड़ा, देखिए। इस जगह पे काम हो जाएगा ख़त्म अभी। तो कल जिस जगह पे गड्ढा कोड़ रहे थे उस जगह पे शायद जाना पड़ेगा, उसी जगह बोल रहे हैं, देखते हैं। अब गाइस देखिए 4:30 बज रहा है, मौसम देखिए कैसा कर दे, पूरा अंधेरा अंधेरा, देखिए गाइस। अभी जा रहे हैं जहाँ पर मैसे रखते हैं उस जगह भी जा रहे हैं। रोड में देखिएगा कितना पानी। और एक बात और गाइस, बहुत ज़्यादा पानी मतलब बहुत ज़्यादा आंधी आया था गाइस, बहुत ही ज़्यादा, बहुत हवा चल रहा था, क्या बताएं, बहुत ज़्यादा। इसके कारण मैं वीडियो बना रहा था लेकिन बिजली चमक रहा था, इसके कारण नहीं बनाया। तो देखिए पानी देगा इस पहले रोड में कितना सारा पानी जा रहा है, ये देखिए।
अभी अभी बारिश छूटा है, ठीक है। अभी अभी नहीं, बहुत देर के बाद बारिश छूटा है। तो अभी देखिए मशीन यहीं पे है, तो अभी जाएंगे सीधा रूम, ठीक है। अभी थोड़ा थोड़ा गिरा है, तो आज के ब्लॉग यहीं तक, ठीक है। तब के लिए बाय बाय।